मदर्स एक प्रैक्टिस तो हम सारे करते ही हैं। बच्चे को दूध पिलाने के बाद अगेंस्ट द शोल्डर रख के उसको जल्दी से बर्प करवा के बर्प करने पे उसको नीचे छोड़ सकते हैं। लेकिन पेरेंट्स, अगर आपका बच्चा बीच में कहीं अनकंफर्टेबल हो तो उसके लिए आप वीडियो में दिखाई हुई पोजीशन को ट्राई कर सकते हैं। आप देखेंगे कि इसमें आपका बच्चा कंफर्टेबली पोजीशन दी हुई है। नीज़ जो हैं वो फ्लेक्स करके रखी हैं, जिससे एब्डोमेन के ऊपर उसका प्रेशर और बटक्स भी टुवर्ड्स आउटवर्ड है। तो इससे जेंटली पैट करेंगे तो बच्चा नीचे फाट के थ्रू गैस उसकी निकल जाएगी। इसका एक बेनिफिट ये भी है कि अगर आपका बच्चा स्पिट करता है या रिफ्लक्स है उसको, तो इसमें ये दिक्कत नहीं होगी। थैंक